हेलो मेरे प्यारे बच्चों, ये देखो कितनी सारी है सुपर मिनी कार मेरे पास। चलिए बच्चों, आज मैं इन सुपर मिनी कार को रेसिंग करा के देखता हूँ कौन सी कार जीतेगी। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम इस पिंक वाली कार को ले लेता हूँ, अभी चला के देखता हूँ कितनी जोर चलती है। ओ भाई, कितनी स्पीड से चलती है। फिर से चला के देखता हूँ, वाह वो तो नीचे चली गई बच्चों। चलिए अब दूसरी वाली को देखता हूँ, ये वाह बच्चों, ये भी कितनी पावरफुल थी, वो भी चली गई। अब चलिए इसको चला के देखता हूँ, वाह बच्चों वो भी देखो उधर चली गई। अब चलिए इसको चला के देखता हूँ, वाह बच्चों ये तो काफी रिंग वाली कार लगती है मेरे को। अरे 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 अरे, कितनी फाड़ू है। अरे बच्चों इसको फिर से चला के देखता हूँ, ये तो काफी औसम लगती है। चलिए इसको चला के देखता हूँ, वो लगती है। वाह बच्चों वो देखो नीचे गई, गड्ढे में फंस गई। अब चलिए इसको चला के देखता हूँ, ओ नाइस, वो भी देखो उसमें गड्ढे में जाके फंस गई बच्चों। अब चलिए इसको चला के देखता हूँ, ओ ये तो यहीं पे रह गई बच्चों। चलिए अब इसको चला के देखता हूँ, ओ अरे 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 अरे, ये तो यहाँ फंस गई। चलिए फिर से चला के देखता हूँ, अरे ये तो यहीं पे फंस गई, लगता है नीचे जीत नहीं पाएगी रेस। ये देखिए वे वहाँ जाके फंस गई। अब चलिए इसको चला के देखता हूँ, ये देखो वो कहाँ गई, वो तो बहुत ही स्पीड से भाग गई। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, अब इसको चला के देखता हूँ, ओ नाइस, वो देखो वहाँ चली गई। तो देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये तीन कार मेरी जो बच गई हैं ये जीत नहीं पाई हैं, ये रेस हार गई हैं क्योंकि ये बहुत बीमार हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये तभी रेस जीत पाएंगी जब आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करोगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि ये भी कार रेसिंग जीत जाएं, क्योंकि वरना जीतेंगी नहीं तो इनकी मम्मी बहुत मारेंगी। तो प्लीज़ बच्चों लाइक सब्सक्राइब कर दो। देखो ये जीत नहीं पाती हैं, एक कैसे चलती हैं। मेरे प्यारे बच्चों प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे वो तो जीत गई, अब चलिए इसको चला के देखते हैं। अरे ये भी जीत गई, सारी कारें जीत गई। अब लाइक सब्सक्राइब करो ना करो, लेकिन लाइक सब्सक्राइब कर देना क्योंकि ये कार देखो कितनी चोट खा गई हैं और ये बहुत दुखी हैं। घर जाएंगी मार खाएंगी क्योंकि इनको चोट लग गई है। इस वाली को देखो, इस वाली को देखो, इस वाली को देखो। तो फिर मिलते हैं बच्चों नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय।